आज हमारे पास आया हुआ है थंडरबर्ड। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें ऐसा साउंड आता है कि इसका इंजन का बेयरिंग है वो टूट गया या ख़त्म हो गया है। तो इस कारण सर हमने यहाँ से क्लच सेक्शन खोला हुआ है, क्लच चेन वगैरह सब इसका निकाल दिया है, क्लच कटोरा वगैरह, और ओनली वन वे लगाया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें किस टाइप का आवाज़ आता है, एक बार आप सुन लो। इसका एक्चुअली वन वे भी गया नहीं, ख़राब नहीं है, ये भी ओके ही है, लेकिन इसमें से ऐसा साउंड आता है कि इसका इंजन फेल है। तो आपको दिखाता हूँ एक बार स्टार्ट करके। अब्दुल्ला स्टार्ट करो। ये सुन सकते हो आप आवाज़। एक्सीलेटर दो अब्दुल्ला। बंद कीजिए। देखा आपने आवाज़, इसके वन वे में से इस टाइप का आवाज़ आ रहा है। तो चलिए अब हम इससे खोल के देखते हैं कि इसकी वन वे में क्या प्रॉब्लम है और ये साउंड किस वजह से आ रहा है। तो सबसे पहले अभी ये वन वे में आपको खोल लेंगे। अब ये वन वे निकाल लेता हूँ। वन वे का वो अब इसे देख लेते हैं खोलकर। इसका बेयरिंग भी ओके, ये बेयरिंग में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना ये टूटा है ना इसका स्प्रिंग लूज हुआ है, ये सही है। तो इसे साइड पे रख देता हूँ और इसमें ये वन वे का बेयरिंग आता है, इसे चेक कर लेते हैं एक बार। इसे अब इस वन वे को इस तरीके से ये बेयरिंग चेक करने के लिए रख के इसे घुमाएंगे। देख सकते हो ये साउंड कर रहा है। एक्चुअली ये साउंड नहीं आना चाहिए। अब मैं दूसरे वन वे में आपको ये दिखा देता हूँ। देखिए ये दूसरा एक वन वे है, पुराना वाला। ये बेयरिंग में हम इसे डाल के देखिए, इसमें साउंड नहीं कर रहा है। अब इसका एक बार आपको पुराना वापस दिखा देता हूँ। ये देखिए ये पूरा वाइब्रेशन करके साउंड कर रहा है। तो अब ये बेयरिंग चेक करने के लिए बेयरिंग पे उंगली रख के इसे घुमाएंगे। अगर ये अटक अटक के चल रहा हो या कहीं से कटा हो तो पता चल जाएगा, लेकिन ये अटक अटक के चल रहा है यानी ये बेयरिंग ख़राब है, इसे चेंज करेंगे। इसमें भी दिखा देता हूँ, ये एकदम स्मूथ चल रहा है। तो पहले बेयरिंग चेंज करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि हमारा साउंड बंद होता है या नहीं होता है। तो इस बेयरिंग को पहले मैं निकालूंगा। तो चलिए कैसे निकालता है ये मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए अभी ये वन वे बेयरिंग निकालता हूँ। ये है बॉक्स पाना हमारे पास बेयरिंग के साइज़ का। तो इसे यहाँ रख के इस तरीके से ये बेयरिंग निकल जाएगा। तो बाद में बेयरिंग को खोल तोड़ के देख लेता हूँ मैं, इसमें क्या प्रॉब्लम है ये मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। अब ये जो दूसरा वाला बेयरिंग है ये पुराना वाला है, ये दूसरा वाला बेयरिंग है, इसे फिट करेंगे। इसे सिंपल यहाँ रखना है और इसे सेंटर में लेके फिट करना है इस तरीके से। ध्यान रखें ये बेयरिंग ज़्यादा बाहर नहीं निकलना चाहिए यहाँ से, ये अपने लेवल टू लेवल ही बैठना चाहिए। देख सकते हो यहाँ भी लेवल टू लेवल है, यहाँ भी लेवल से लेवल है। अब इसके अंदर ये लगा के देखते हैं इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देख सकते हो ये साउंड बिल्कुल नहीं कर रहा है, यानी ये बेयरिंग में प्रॉब्लम था। तो बेयरिंग को भी खोल के देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। खोलेंगे क्या, इसको तोड़ के ही देख लेते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम था।
ये भी पेचे से निकाल लेते हैं जेड। ये छर्रे इसके सारे निकाल लिए। ये जेड निकाल लिए। इसे कपड़े से क्लीन कर लेंगे। अब शायद देख सकते हो तो इसमें हल्की हल्की लाइन पड़ गई है इसमें सारी जगह पे। इसकी वजह से ये बेरिंग साउंड कर रही थी। एक साइड लाइन बहुत कम है, एक साइड ये हल्की हल्की लाइनें हैं। आपको दिख रही हो तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो अब ये लाइनें हैं, इसकी वजह से इसके बेरिंग साउंड कर रही थी, यानी ये बेरिंग ख़राब हो चुकी थी। ये अप्रोक्सीमेट नहीं लेना चाहते हो तो ये 200 के समथिंग की बेरिंग मिलती है आपको मार्केट में, जेन्युइन मिल जाएगी। लेकिन मेरे पास पुराना वाला बेरिंग पड़ा था तो मैं वही फ़िट करूँगा। अब इसे मैं क्लीन करके इसे फ़िट करके आपको दिखाता हूँ कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। चलिए तो अभी इसे फ़िट कर देता हूँ बेरिंग और ये वन वे। जो फिट कर दिया है, अब हम इसे प्रॉपर फिटिंग करके फिर एक बार चालू करके टेस्ट कर लेंगे। ये वाइसर की पोजीशन ये साइड, ये बाहर की साइड आएगा और ये अंदर की साइड जाएगा। ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अब इसे स्टार्ट करके देख लेते हैं कि इसमें कोई प्रॉब्लम है, कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है कि बाकी है। तो इसे चेक करेंगे स्टार्ट करके। स्टार्ट करो अब्दुल्ला। एक्सीलेटर दो एक्सीलेटर। देख सकते हो अब ये बेरिंग बिल्कुल साउंड नहीं कर रहा, यानी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ये बेरिंग के वजह से ही आवाज़ आ रहा था कि इंजन फेल है या इंजन का बेरिंग गया हुआ है, लेकिन ये प्रॉब्लम ये वन वे की बेरिंग का था। आप देख सकते हो अगर आपकी बाइक में भी रॉयल एनफील्ड थंडरबर्ड या 500 या 350 सीसी इलेक्ट्रा में ऐसा कोई साउंड आ रहा है तो पहले ये यहाँ से चेक कर लो। अगर यहाँ से अगर कोई प्रॉब्लम है तो फिर इसे आप बेरिंग को चेंज करके अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश। थैंक यू वेरी मच।